Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear class, as you know, in the previous lecture, we studied the first half exercise of chapter 2, patriotism. Now, in today's lecture, we will solve the objective part of chapter 2. Let's start with vocabulary. And the A part is, write the contextual and dictionary meanings of the following words. Which words? The words given in the first block. Like conservation, instance, fidelity, shield and reward. Pehle inke contextual meanings karenge and then dictionary meanings. The contextual meaning of conservation is protection and dictionary meaning is preservation. The contextual meaning of instance is illustration and the dictionary meaning is a particular example of something. Contextual meaning of fidelity is loyalty and the dictionary meaning is the quality of being loyal. Dictionary meaning of shield is defense or safeguard and the dictionary meaning is a hard protective structure. The contextual meaning of reward is prize and the dictionary meaning is also prize. Next B part, make as many words as you can from these root words. An example is given for each root word. Root words kaun se hain? Work and play. In root words ko humne use karke words banane hain. Like workable, workplace, worker, workshop, working, worksheet. Isi tarah play se hum log word banayenge playwright, playground. Playable, playtime, player and playgroup. Next C part, use the following words in sentences. Which words? The words sacrifice, commendable, prosperity, invasion, motherland, responsible and nationalism. Let's start with the very first word, sacrifice. And the sentence of sacrifice is her parents made many sacrifices so that she could have good education. Commendable. Patriotism is considered a commendable quality. Prosperity. Our future prosperity depends on economic growth. Invasion. Our army can repel any foreign invasion. Motherland. Every patriot loves his motherland passionately. Responsible. Everyone is responsible for his own deeds. Nationalism. The quality of nationalism is found in every patriotic Pakistani. Students, I hope ki aap logon ko word sentences ki samajh aa gayi hogi. Students, aap log in sentences ke ilawa bhi koi sentence bana sakte hain. But the point is, aapka sentence structure theek hona chahiye. Next grammar part hai, modal verbs. Modal verbs combine with other verbs to form compound verbs. Students, aap logon ko maine pehle bhi bataya hai ki aap logon ko objective part mein verb correction ka ek question aayega 5 marks ka. Uske liye aap logon ko ye modal verbs acche se yaad karne honge. Agar aap logon ko verb correction mein koi aisa sentence aata hai jisme possibility zahir ho rahi hai, to aap logon ne modal verbs kaun se use karne hain? Can, could, may, might and would. इसी तरह से अगर किसी sentence में किसी की ability show होती है then आप लोग कौन से helping verbs use करेंगे? आप लोग can, will, could से helping verb use करेंगे. इसी तरह if there is a certainty in the sentence then you will use must, will and shall. Probability के लिए हम लोग might, should, ought मॉडल वर्ब्स यूज करते हैं. फॉर परमिशन वी यूज द मॉडल वर्ब कैन, कुड एंड मे. फॉर ऑब्लिगेशन शुड, मस्ट, नीड, ऑट टू. एंड टू इंडिकेट अ पास्ट हैबिट, इफ देयर इज अ पास्ट हैबिट इन द सेंटेंस देन यू विल यूज द मॉडल वर्ब यूज टू. हियर आर सम एग्जांपल्स ऑफ द मॉडल वर्ब्स. मे आई आस्क यू अ फ्यू क्वेश्चंस? परमिशन. अब देखें, फॉर परमिशन
पीछे हम लोगों ने देखा कि सेंटेंस में अगर परमिशन है देन हम लोग कौन सा मॉडल वर्ब यूज करेंगे, मे। नेक्स्ट एबिलिटी के लिए कैन यू स्विम, मॉडल वर्ब कैन यूज हुआ है। फॉर ड्यूटी एंड ऑब्लिगेशन शुड मॉडल वर्ब यूज किया गया है, यू शुड कीप योर प्रॉमिस। फॉर मॉरल ऑब्लिगेशन वी ऑट टू हेल्प हिम। अंडरस्टूड। नेक्स्ट यूज अप्रोप्रिएट मॉडल्स टू डिस्क्राइब योर थ्री अबिलिटीज एंड कैपेसिटीज। अब आप लोगों ने ये चीज़ याद रखनी है, अबिलिटीज के लिए हम लोगों ने कौन से मॉडल वर्ब्स यूज करने हैं। अभी हम लोगों ने ब्लॉक में देखा अबिलिटी के लिए कौन से मॉडल वर्ब्स थे, कैन, विल, कुड एंड वुड। थ्री अबिलिटीज आपने अपनी डिस्क्राइब करनी है, तो इसका सेंटेंस क्या बनेगा, आई कैन स्पीक थ्री लैंग्वेजेस आपकी अबिलिटी है, तो हेल्पिंग वर्ब कौन सा यूज हुआ, कैन। आई कैन प्ले फुटबॉल, अगेन कैन मॉडल वर्ब यूज किया। आई कैन ड्राइव अ कार। आस्क टीचर्स परमिशन फॉर गोइंग आउट, परमिशन के लिए हम लोग कैन, कुड एंड मे मॉडल वर्ब्स यूज करेंगे। इन मॉडल वर्ब्स को आप लोग यूज करके सेंटेंस बनाएंगे, लाइक मे आई गो आउट टू टेक सम रेस्ट। इसी तरह से आस्क फ्रेंड टू लेंड यू अ बुक, एक्सप्रेस नेसेसिटी टू गेट अप अर्ली, एक्सप्रेस ड्यूटी ऑब्लिगेशंस टू फॉलो ट्रैफिक रूल्स, शेयर सम पास्ट हैबिट्स। स्टूडेंट्स रिमेंबर वन थिंग कि आप लोगों ने इन मॉडल वर्ब्स को विद देयर फंक्शंस अच्छे से याद करना है, इट विल बी वेरी यूजफुल फॉर यू इन फ्यूचर एंड फॉर योर बोर्ड एग्जाम्स। नेक्स्ट बी पार्ट, आइडेंटिफाई द काइंड्स ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस, विच सेंटेंसेस, exclamatory, assertive, interrogative, negative and imperative. exclamatory sentence कौन से होते हैं, exclamatory sentences are the sentence which is used for expressing surprise, means के जो ताज्जुब के इजहार के लिए इस्तेमाल हो वो क्या होते हैं, exclamatory sentences. next assertive means simple sentence, interrogative sentence means सवालिया जुमले, ऐसे sentence जिनमें कोई डायरेक्ट क्वेश्चन किया रहा हो, एंड द इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस बेसिकली एंड्स विद क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट नेगेटिव, नेगेटिव सेंटेंसेस जिसमें हम लोग नॉट चूज करते हैं राइट आफ्टर द हेल्पिंग वर्ब। इंपेरेटिव सेंटेंसेस मींस ऐसे सेंटेंस जिनमें कोई ऑर्डर दिया हो वो क्या होते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंस। द वेरी फर्स्ट सेंटेंस इज आर्ट इज अनदर सब्जेक्ट इन विच आई एम पर्टिकुलरली इंटरेस्टेड, ये कौन सा सेंटेंस है, असर्टिव मीन्स सिंपल सेंटेंस। व्हाट अ ब्यूटीफुल पेंटिंग, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। टीच हिम टू लर्न, इंपेरेटिव सेंटेंस। हाउ वुड आई नो, इंट्रोगेटिव सेंटेंस। अब देखें इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क इंडिकेट करता है ये कौन सा सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस। नेक्स्ट, शी डिड नॉट मेक अ फॉल्स स्टेटमेंट, शी डिड नॉट मेक अ फॉल्स स्टेटमेंट। अब देखें यहाँ पे नॉट यूज हुआ राइट आफ्टर द हेल्पिंग वर्ब, और जिस सेंटेंस में नॉट यूज होता है वो सेंटेंस कौन सा होगा, नेगेटिव सेंटेंस। नेक्स्ट, पंक्चुएट द फॉलोइंग्स, कायदे आजम वॉज अ नेशन बिल्डर एंड अ ग्रेट पेट्रियॉट। स्टूडेंट्स रिमेंबर वन दैट द सेंटेंस ऑलवेज बिगिन विद द कैपिटल लेटर कायदे आजम, एंड द सेकेंड थिंग इज प्रॉपर नाउन ऑलवेज बिगिन विद द कैपिटल लेटर। कायद का क्यू कैपिटल रखेंगे एंड ए कैपिटल रखेंगे। कायदे आजम वॉज अ नेशन बिल्डर एंड अ ग्रेट पैट्रियॉट। जब सेंटेंस खत्म होगा देन हम लोग क्या यूज करते हैं, फुल स्टॉप। नेक्स्ट लाइन स्टार्ट करने के लिए अगेन फर्स्ट लेटर जो है वो कैपिटल रखेंगे। ही वॉन्टेड टू प्रोटेक्ट द वैल्यूज कल्चर एंड ट्रेडिशंस ऑफ द मुस्लिम्स। अगेन प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन का फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखेंगे, एम कैपिटल करके मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। सेंटेंस जहां पे खत्म होगा फुल स्टॉप। ही गेव द मुस्लिम्स अ सेंस ऑफ आइडेंटिटी बाय सिक्योरिंग अ सेपरेट होमलैंड फॉर देम। अगेन सेंटेंस खत्म होने के बाद हम लोग फुल स्टॉप यूज करेंगे। स्टूडेंट्स आई होप कि आप लोगों को ऑब्जेक्टिव की अच्छे से समझ आ गई होगी। इंशाल्लाह वी विल मीट इन द नेक्स्ट लेक्चर। अल्लाह हाफिज़।